हेलो दोस्तों, ये रहा आपके ट्रेन में लगा हुआ सैंड बॉक्स। सैंड बॉक्स में भरा हुआ बालू और सैंड बॉक्स से निकलता हुआ पाइप जो सीधे चक्के तक जाती है। ये अरेंजमेंट क्यों होते हैं, आइए हम आपको बताते हैं। आपने सुना होगा कि रेल के इन इंजनों में बहुत जान होती है, लेकिन अगर बारिश का मौसम में बालू ना हो तो ये इंजनें बेजान होती है। और ऐसा इसलिए क्योंकि बारिश के मौसम में जब पानी ट्रैक पे गिरता है तो चक्के और ट्रैक के बीच फ्रिक्शन कम होने लगती है, जिसके फलस्वरूप चक्के से चाय चाय की आवाज आती है, जिसे रेल के भाषा में हम लोग व्हील स्लिपिंग कहते हैं। उस व्हील स्लिपिंग को कम करने के लिए लोको पायलट अपने पांव से सैंडर दबाते हैं और सैंड पाइप से फिर बालू ट्रैक पे गिरता है और चक्के और ट्रैक के बीच में फ्रिक्शन पैदा होता है। लोको ट्रैक्टिव एफर्ट जनरेट कर पाती है, जिसके फलस्वरूप ये लोको ट्रेन के साथ ऊंचे ऊंचे चढ़ाइयों में चढ़ पाने में सक्षम होती है।